Hello everyone, good morning and welcome back. It's me again, teacher. Good, teacher Zariyab. So how are you all? आप सब कैसे हैं? Hope you all are fine at home. Are you? Good. So what we do today? आज हम क्या करेंगे? Any guesses? Let me tell you. आज हम लेटर डी लर्न करेंगे. ओके, लेटर डी आज हम लर्न करेंगे. ओके, टुडे आवर सब्जेक्ट इज इंग्लिश. ठीक है, इंग्लिश किस किस को पसंद है? आपको इंग्लिश पसंद है? गुड, मुझे भी इंग्लिश बहुत पसंद है. बट बिफोर वी स्टार्ट आवर लेसन, हम अपना लेसन थोड़ा सा रिवाइज करते हैं. ठीक है, मैंने जितना भी आपको इंग्लिश का पिछला काम करवाया है हम वो रिवाइज करते हैं. ठीक है, बट उसके पहले आपको कुछ करना है. गुड, आपको उससे पहले वार्म अप करना है. सो हम पहले वार्म अप करेंगे, फिर अपना लेसन जो है वो रिवाइज करेंगे, फिर हम अपना न्यू लेसन जो है वो लर्न करेंगे. ठीक है, good, you are so wonderful. Now stand up quickly. Stand up. Great. Now आपको वार्म अप करना है या एक्सरसाइज करनी है? गुड, आपको वार्म अप करना है. सो rub your hands. Slowly, rub your hands. Slowly. Now fast. Now touch your eyes, your cheeks, your eyes, your cheeks, your eyes, your cheeks. Good, you are so wonderful. Now इसके बाद हम क्या करते होते हैं? गुड, इसके बाद हम करेंगे रोलिंग. आपको रोलिंग पसंद है? गुड, मुझे भी रोलिंग बहुत पसंद है. हमें मजा आता है नहीं करने में. सो लेट्स स्टार्ट. Slowly. Now fast. Now again slowly. Now fast. Now stop. Good, आपको मजा आया है करके? Very good, you are so wonderful. Now आपको sit stand भी करना है. Very good. Now अब मैं जैसे जैसा कहूंगी आपने बिल्कुल वैसा करना. ओके, now sit down, stand up, sit down, stand up, sit down, stand up. Now quickly. Okay, sit down, stand up, sit down, stand up, sit down, stand up, sit down, stand up. Good, you are so wonderful. Now अब हम अपना लेसन जो है वो रिवाइज करते हैं. ठीक है, अब हम अपना लेसन रिवाइज करेंगे, उसके बाद हम अपना न्यू लेसन जो है वो लर्न करेंगे. ओके, नाउ अब हम अपना लेसन रिवाइज करेंगे. ओके, सो हमने अपने पिछले लेसन्स में क्या सीखा था? हमने सीखा था A, B एंड C. आपको याद है ना हमने क्या सीखा था? A, B एंड C. नाउ हियर व्हाट्स दिस? आप मुझे बताइए क्या है? व्हाट्स दिस? लाउडर. Very good. It's a big A, a mother A, and here a small a
साउंड क्या है? You are so amazing. Very good. A sounds A. A sounds A. A sounds A. A sounds A. Very good. Now अब हम पिक्चर्स देखते हैं, ठीक है? मैंने आपको पिक्चर्स बताई थी ना, ए से क्या क्या बनता है, अब आपने मुझे बताना है, ओके? सो ए व्हाट्स दिस? ये क्या है? ए वेरी गुड. ए ant. ए ant. What? ए ant. वेरी गुड. नाउ अब हम अपनी नेक्स्ट पिक्चर देखते हैं, ठीक है? Oh wow! What's this? मैंने बताया था ना? What's this? Louder. Very good. A alligator. A alligator. A alligator. Very good. मैंने बताया था ना alligators कहाँ होते हैं? गुड. एलिगेटर फॉरेस्ट में होते हैं. नाउ ए एलिगेटर. अब हम अपनी नेक्स्ट पिक्चर देखते हैं. ओ सो यमी. व्हाट्स दिस? ये क्या है? क्या है ये? वेरी गुड. ए एप्पल. ए एप्पल. एप्पल बहुत टेस्टी होता है ना, हमें बहुत पसंद है एप्पल. नाउ ए एप्पल. ए एप्पल. वेरी गुड. यू आर सो वंडरफुल. नाउ अब हमने ए लेटर रिवाइज कर लिया है. अब हम कौन सा लेटर रिवाइज करेंगे? अब आप मुझे बताएं, ए के बाद क्या आता है? यू आर सो वंडरफुल. ए के बाद आता है बी. ए के बाद क्या आता है? बी. ए के बाद क्या आता है? बी. लेटर बी. ए के बाद क्या आता है? लेटर बी. डू यू सी इट? वेरी गुड. बी. आ गुड. आ बिग बी. आ स्मॉल बी. आ मदर बी. आ बेबी बी. वेरी गुड. यू आर सो अमेजिंग. आ बिग बी. आ स्मॉल बी. And what's the sound of C? Sorry, B. What's the sound of B? B का sound क्या है? Very good. B sounds B. B sounds B. What? B. B sounds B. B sounds B. And pictures. What's this? आप मुझे बताइए क्या है? हमने याद किया हुआ है ना, ये क्या है? वेरी गुड. बी बनाना. बी बनाना. बी बनाना. वेरी गुड. नाउ नेक्स्ट. वेरी गुड. अब आप मुझे बताएंगे क्या है? बी लाउडर. Good. B box. Toy box. B box. B box. B box. Very good. You are so wonderful. B box. And next picture. Oh wow. B आप मुझे बताइए क्या है? B बैग. बीब बैग. क्या है? बीब बैग. वेरी गुड. यू आर सो वंडरफुल. बीब बैग. नाउ अब हमने लेटर बी भी रिवाइज कर लिया है. सो ए के बाद आता है लेटर बी. एंड अब आप मुझे बताएं बी के बाद क्या आता है? बी के बाद क्या पढ़ा था हमने? गुड. बी के बाद हमने पढ़ा था सी. लेटर सी. लेटर सी. बी के बाद हमने क्या पढ़ा था? लेटर
C. And what's this? A. Very good. A big C. A mother C. Okay. And here a. Very good. A small C. A baby C. Okay. A big C. A small C. And what's the sound of C? C का sound क्या है? You are so amazing. आपको तो सारे sounds आते हैं. आपको सारा lesson आता है. Very good. You are so wonderful. Now, C sounds cat. C sounds cat. C sounds k. ठीक है? Now, pictures. What's this? What's this? हमने पढ़ा था ना ये क्या है? ये क्या है? Louder. I can't hear you. Louder. Very good. Seek a camel. Seek a camel. Seek a camel. Seek a camel. Good. Now again. Oh, next. Now what's this? It's so colorful. What's this? हमने ये याद किया था ना? हमने सीखा था ये क्या है? आप मुझे बताएं ये क्या है? What's this? Very good. Seek a cap. Seek a cap. Seek a cap. Seek a cap. Good. Now अब हम अपनी next picture देखते हैं. Oh wow. ये क्या है? म्याऊ. What's this? आपको पता है ये क्या है? Very good. ये है cat. Cat हमारी favorite होती है ना? So seek a cat. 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 Very good. But इन डेज में आपने कैट के बिल्कुल पास नहीं जाना. ठीक है? कोरोना वायरस है तो हमने कैट के बिल्कुल पास नहीं जाना. हमने किसी एनिमल के पास नहीं जाना. ठीक है? गुड. नाउ अब हमने अपने सारे लेसन रिवाइज कर लिए हैं. हमने सबसे पहले रिवाइज किया ए. हमने सबसे पहले रिवाइज किया ए के बाद हमने रिवाइज किया बी के बाद हमने रिवाइज किया है सी. ठीक है? सबसे पहले क्या आता है? ए के बाद आता है बी के बाद आता है सी. ओके. ए के बाद सबसे पहले आता है ए के बाद बी के बाद सी. नाउ व्हाट्स नेक्स्ट? सी के बाद क्या आता है ये मुझे बताएं आप. सी के बाद क्या आता है? नहीं पता. लेट मी टेल यू. सी के बाद आता है डी. सी के बाद आता है डी. लेटर डी. सी के बाद क्या आता है? लेटर डी. सी के बाद क्या आता है? लेटर डी. नाउ ट्रेस इट विद योर फिंगर. ट्रेस इट विद योर फिंगर. यस. गुड. यस. ट्रेस इट विद योर फिंगर. यस. वेरी गुड. यू आर सो वंडरफुल. सी के बाद हमारे पास आता है डी. क्या आता है? लेटर डी. Here a big D. Okay, a big D. And here a. Very good. A small D. Okay, a mother D. And here a baby D. Just like you. Okay, a big D. A small D. Okay, D. सबसे पहले हमारे पास आता है A, B, then C, and next C के बाद क्या आता है? D. Very good. Now, what's the sound of D? Okay, let me tell you. D sounds D. D sounds D. D sounds D.
D sounds D. मेरे पीछे आपने बोलना, ओके? D sounds D. D sounds D. D sounds D. We repeat it at 5 times, okay? D sounds D. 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 Very good. D sounds D. अब आपने मुझे बताना है, ओके? D sounds. Very good. D sounds D. Very good. You are so wonderful. आप तो जल्दी जल्दी सब कुछ सीख जाते हैं. Now D sounds D, and here a big D, a small D, a big D, a small D, and D sounds D. Now pictures. So what's this? आपको पता है ये क्या है? Quack quack, quack quack, quack quack. पता लगा ये क्या है? Very good. D the duck. D the duck. D the duck. What's this? क्या है ये? D the. Very good. D the duck. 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 Very good. You are so amazing. And what's next? Oh, what's this? आप इसको कार्टून्स में देखते हैं ना? कार्टून्स में देखते हैं ना आप इसको? ये क्या है? D the dinosaur. Dinosaur is so big. आपने कार्टून्स में देखा हुआ है ना? बहुत बड़ा होता है ना? D the dinosaur. Dinosaur बहुत बड़ा होता है. D the dinosaur. D the dinosaur. And D for dangerous. ये बहुत डेंजरस होता है, बहुत खतरनाक होता है, ओके? Now D the dinosaur. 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 मुझे बताएं. Louder. Very good. D the dinosaur. Now अब हम अपनी next picture देखते हैं. Oh wow! D the drum. What's this? What's this? D the drum. D the drum. Drum की आवाज आपको पता है ना? डम डम डम. और ड्रम हमें पसंद भी होता है ना? आपको पसंद है ड्रम? Very good. D the drum. D the drum. And drum sounds dum dum dum. Very good. D the drum. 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 What? D the drum. What? D the. Louder. Very good. D the drum. Now अब हमने अपनी सारी पिक्चर्स देख ली हैं. अब हम रिवाइज करते हैं अपना लेसन. सो व्हाट्स दिस? आप मुझे बताएं ये क्या है? व्हाट्स दिस? लाउडर. वेरी गुड. इट्स D. A big D. A small D. A big D. A small D. Very good. Now what's the sound of D? Sound क्या है D का? D sounds. Very good. D sounds D. D sounds D. D sounds D. D sounds D. Now ये क्या है? बताएं. Louder. Very good. D the duck. Quack quack. Duck की आवाज क्या होती है? Quack quack.
D the duck. D the duck. Very good. Now next. ये क्या है मुझे बताएं, अभी हमने सीखा है, जल्दी से बता दें. Very good. D the dinosaur. D the dinosaur. What? D the dinosaur. Very good. You are so wonderful. Now next. D the dum dum dum. D the drum. Very good. You are so amazing. You are so brilliant. D the drum. D the drum. D the drum. Very good. You are so wonderful. Now अब हमने अपना लेसन जो है वो रिवाइज भी कर लिया है. ठीक है, अब हम अपना सारा लेसन एक दफ़ा देख लेते हैं. ठीक है, मुझे पता है आप बहुत अच्छे बच्चे हैं और आपको सब कुछ आता है. ठीक है, नाउ अब हम अपना लेसन जो है वो एक दफ़ा फिर से रिवाइज करते हैं. ठीक है, वर्ड ए. ओके, ए साउंड्स ए एंड हियर ए के बाद आता है बी. बी साउंड्स ब. ठीक है, ए के बाद क्या आता है बी एंड बी साउंड्स ब. ठीक है, एंड नेक्स्ट बी के बाद क्या आता है, बी के बाद आता है सी. सी साउंड्स क. सी साउंड्स क. ठीक है, और इसके नेक्स्ट हमने क्या सीखा, हमने आज क्या सीखा था, आज का हमारा लेसन था लेसन लेटर डी. सो लेटर डी. ठीक है, सी के बाद आता है लेटर डी एंड लेटर डी साउंड्स ड. वेरी गुड. नाउ आपने ये सब जो मैं आपको करवा रही हूँ आपने घर पर ज़रूर रिवाइज करते रहना है. ठीक है, आपने डेली पढ़ना है. डेली पढ़ रहे हैं ना आप, डेली पढ़ते हैं. वेरी गुड. यू आर सो वंडरफुल. नाउ आपने डेली पढ़ना है. ठीक है, आपने अच्छे अच्छे काम करने हैं और अपनी मम्मा को बिल्कुल तंग नहीं करना. ओके, नहीं ना तंग करते आप. गुड. यू आर सो अमेजिंग. ठीक है, आपने बाहर बिल्कुल नहीं जाना. ठीक है, बाहर जाने की जिद भी नहीं करनी और आपने अगर जाना है तो मास्क ज़रूर वेयर करना है. ठीक है, मास्क ज़रूर वेयर करना है. आपने बार बार अपने हैंड वॉश करने हैं. ठीक है, हैंड सैनिटाइज़र यूज़ करना है आपने और अच्छा पढ़ना है, अच्छे से रहना है. ठीक है, सो अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे. तब तक आपने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है. ओके, अल्लाह हाफिज़. बाय बाय. टेक केयर. God bless you. Stay safe. Stay home. Stay blessed. Bye bye.